ये दुनिया जिसकी कोई औकात नहीं उसके लिए तूने रब को भी छोड़ दिया रब के रसूल को भी छोड़ दिया सब चीजें पीछे छोड़ के तू दुनिया के पीछे लग गए एक बुजुर्ग थे ना हजरत वो किसी बादशाह के पास गए तो बादशाह को कहने लगे जी ये क्या आप दुनिया के पीछे लगे हुए हैं अल्ला अल्लाह अल्लाह किया करे अल्लाह को याद करें तोबा करें अपने मामलात दुरुस्त करें दुनिया में रह के क्या करना है तो वो जो बादशाह था वो कहने लगा ओए भगाओ यार इसको दरबार से बाहर करो इसको क्या पता शाही ज़िंदगी के शान शान क्या है जब भी मैं आता हूँ इतना बंदे मेरी इज्जत में खड़े होते हैं तरह तरह का खाना मुझे मिलता है इसको क्या पता कि बादशाह की ज़िंदगी का लुत्फ़ क्या है निकालो इसको बाहर ये तो फ़कीर है इसको तो पता नहीं किसी बात का वो फकीर था उसको तो निकाल दिया चला गया फिर एक दिन क्या हुआ वही बादशाह ना शिकार के लिए घर से बाहर निकला शिकार कर रहा है अकेला घोड़ा जो था जो सवारी थी उसकी वो सरकश हो गई काबू नहीं रहा अपने आप से बाहर हो गया जितना रोका वो रुका नहीं वो उसको उस जगह पर ले गया जहाँ पर पानी का एक भी कतरा नहीं था धूप ही धूप सहरा ही सहरा पहाड़ बडे बड़े-बड़े, बड़ा हैरान हुआ बड़ा परेशान हुआ घोड़े ने वहां पर फेंका और भाग गया अब वो अकेला बादशाह कोई चीज नहीं प्यास की वजह से जान जाए वो हल्क तक आ पहुंची फिर एक बंदा वहां से गुजरा मशक उसने लटकाई हुई उसमें पानी तो बादशाह ने आवाज ओ भाई बात सुनो पानी दे दो मेरी जान हल्क तक आ पहुँचे मरने लगा वो कहने लगा क्या दोगे बदले में अगर मैं बादशाह हूँ कहने लगा होगा तो बादशाह जहाँ का मर्जी मैं नहीं जानता पानी लेना है तो कुछ देना पड़ेगा तो बादशाह ने कहा चलो मुझे पानी दे दो बदले में तुझे मैं आधी बादशाह देता हूँ उसने चमड़ा लिखा निकाला और उस पर लिखवा लिया बादशाह ने लिख दिया कि आधी बादशाह तेरी उसने पानी दिया बादशाह ने पानी पीना चाहा खुश्क हल्का था जल्दी जल्दी पीने लगे पानी अटक गया फिर जान पे आन बनी फिर आवाज़ लगाई ओ अल्लाह के बंदे फिर फंस गया हो क्या कोई है और इस तरह का हरबा तेरे पास के ये पानी नीचे चला जाए कहने लगा हाँ कहते कर दे कहते नहीं फ्री में नहीं करूँगा और देना पड़ेगा तो बादशाह ने सोचा कि यार अगर मर गया तो कुछ बाकी नहीं बचेगा ज़िंदा रहूँगा हो सकता दोबारा बादशाहत बन जाए जहाँ मैंने तुझे बाकी की आधी बादशाहत भी दे मेरा इलाज कर दे जिंदगी तो बच जाए ना तो उसने उसके पास कोई टोटका था उसने वो किया पानी नीचे उतर गया बच गया सही हो के अपने बात दरबार में बैठा जा के फिर कई दिनों बाद वो फ़कीर जो था वो दोबारा आया कहने लगा बादशाह सलामत ये क्या ज़िंदगी जी रहे हो आप क्या रखा है ताजो तक में अल्लाह अल्लाह किया करे हर वक्त नमाज पढ़ा करे तो कहने लगा ये वही है ना जो पहले भी एक दफ़ा आया था निकालो इसको बाहर हर दफ़ा आ जाता है ये इसको क्या पता कि बादशाहों की ज़िंदगी क्या होती है उसने कहा ठहर जाओ जरा उसने जेब से वो वो टुकड़ा निकाला चमड़े का निकाल के दिखाया बादशाह ये है तेरी बादशाहत ये तेरी बादशाहत का मुल है दो घूट पानी के कतरे ये तेरी बादशाह जिसके पीछे तूने रब और रब के रसूल को छोड़ रखा है तो हज़रत ये दुनिया है जिसके पीछे हमने अल्लाह और अल्लाह के रसूल को छोड़ रखा है